अस्सलामुअलैकुम। एक नई वीडियो के साथ ये जितना भी काटू माल है, ये देखें बाहर खड़ा हुआ काटू माल है, ये सारा काटू माल है। ये देखिए, ये मंडी के बिल्कुल बाहर वाली साइड पे है। और ये देखिए, ये दो बकरी, ये देखें, ये देखें, ये काटू माल है था, ये छतरे, ये देखें। ये हम अभी मंडी में जा रहे हैं और वहाँ जाके आपको भी अपडेट करेंगे। ये सारा काटू माल है। अभी हम मोटरसाइकिल पे हैं। ये माशाल्लाह काफ़ी बड़ी बकरी है। और ये हम इस टाइम मंडी के अंदर एंटर हो रहे हैं। और ये शुरू में मंडी में एंटर होते साथ ही सारा काटू माल होता है ज़्यादातर। ये देख रहे होंगे, आज ही माल काफ़ी ज़्यादा माल आया हुआ है। इस टाइम शाहपुर कांजरा मंडी में काफ़ी ज़्यादा माल आया हुआ है। ये देखिए, ये भाई छतरे लेके खड़े हैं। अंदर राम राम में जाओ। ये देखिए, और इधर भी है माल। ये देखिए, ये छतरों की सफाई कर रहे हैं, ये कटिंग वगैरह ताकि खूबसूरत करके इन्हें ज़्यादा कीमत पे बेचें। ये देखिए,